हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू मैकेनिकल विंग। इस लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे अब्रेसिव बेल्ट ग्राइंडिंग के बारे में। तो चलिए डिस्कस करते हैं अबाउट अब्रेसिव बेल्ट ग्राइंडिंग। अब्रेसिव बेल्ट ग्राइंडिंग इज अ मशीनिंग प्रोसेस यूज्ड ऑन मेटल एंड अदर मटेरियल्स. It is typically used as a finishing process in industry. अब्रेसिव बेल्ट ग्राइंडिंग एक मशीनिंग प्रोसेस है जिसका हम यूज़ मेटल के लिए करते हैं और अदर मटेरियल के लिए भी करते हैं। और अब्रेसिव बेल्ट ग्राइंडिंग का यूज़ हम लोग मेनली इंडस्ट्री में करते हैं किसी भी वर्कपीस के सरफेस को फिनिश करने के लिए। और यदि हम इसके बेल्ट का कंस्ट्रक्शन देखें तो अ बेल्ट कोटेड in abrasive material is run over the surface to be processed in order to remove material or produced the desired finished surface. abrasive belt grinding में जो abrasive particles होता है वो एक बेल्ट के रूप में होता है। मतलब यहाँ पे हम एक बेल्ट का यूज़ करते हैं जो abrasive particles का बना होता है और इसी बेल्ट के हेल्प से हम लोग मटेरियल को रिमूव करते हैं फ्रॉम द वर्कपीस और सरफेस को फिनिश करते हैं। अब्रेसिव बेल्ट ग्राइंडिंग का कुछ एडवांटेज पॉइंट है वो देखते हैं। द फर्स्ट पॉइंट इज अब्रेसिव बेल्ट ग्राइंडिंग हैव हाई प्रोडक्शन एफिशिएंसी। इसका प्रोडक्शन एफिशिएंसी बहुत ज़्यादा होता है। नेक्स्ट पॉइंट इज अब्रेसिव बेल्ट ग्राइंडिंग हैव लो एनर्जी कंजप्शन। इसका एनर्जी कंजप्शन बहुत ही कम होता है। नेक्स्ट पॉइंट इज इट हैज़ ए स्मॉल पावर लॉस। एंड नेक्स्ट एब्रेसिव बेल्ट ग्राइंडिंग हैज़ ग्रेट प्रोसेसिंग क्वालिटी। और एक इसका डिसएडवांटेज पॉइंट है दैट इज अब्रेसिव बेल्ट कंजप्शंस इज फास्टर, सो एब्रेसिव बेल्ट ग्राइंडिंग कैन नॉट प्रोसेस ए स्मॉल डायमीटर होल, ब्लेंड होल्स, व्हील गियर etc. अब्रेसिव बेल्ट जो होता है वो यहाँ पे काफ़ी फास्ट मूव करता है जिसके चलते स्मॉल डायमीटर वाले होल्स को, ब्लेंड होल्स को एंड व्हील गियर को हम यहाँ पे सरफेस फिनिश नहीं दे सकते हैं बिकॉज अब्रेसिव बेल्ट की रोटेशन का स्पीड बहुत ज़्यादा होता है। अब हम डिस्कस करते हैं अब्रेसिव बेल्ट ग्राइंडर मशीन में कौन कौन सा पार्ट्स होता है और उसका क्या फंक्शन है, ये कैसे काम करता है। अब्रेसिव बेल्ट ग्राइंडिंग मशीन में सबसे नीचे हमारे पास होता है बेस, जो कि नीचे फ्लोर के साथ कनेक्ट होता है। ये हमारा बेस है। ये बेस मशीन के पूरे वाइब्रेशन को एब्जॉर्ब करता है और मशीन के पूरे असेंबली को एक बैलेंस प्रोवाइड करता है। यहाँ पे हमारे पास दो पुली होता है, एक होता है लोअर पुली और दूसरा होता है अपर पुली। ये दोनों पुली आपस में एक बेल्ट से कनेक्ट होता है। इस बेल्ट को हम लोग बोलते हैं अब्रेसिव बेल्ट। ये बेल्ट अब्रेसिव पार्टिकल्स के बने होते हैं, इसीलिए इसको हम लोग अब्रेसिव बेल्ट बोलते हैं। एब्रेसिव पार्टिकल्स के रूप में हम लोग मेनली यूज़ करते हैं एल्युमिनियम ऑक्साइड, सिलिकॉन कार्बाइड, बोरोन नाइट्राइट एंड डायमंड डस्ट। अकॉर्डिंग टू रिक्वायरमेंट हम अब्रेसिव बेल्ट का यूज़ करते हैं। इन सभी के ऊपर एक केसिंग लगा होता है। ये हमारा केसिंग है। केसिंग जो कि ऑपरेटर को प्रोटेक्ट करने का काम करता है ताकि ऑपरेटर को कोई परेशानी ना हो। यहाँ पे हमारे पास होता है वर्क टेबल और वर्क टेबल के ऊपर होता है वर्क पीस। ओके, यहाँ पे हम लोग थोड़ा सा ओपनिंग देते हैं, मीन्स यहाँ पे थोड़े डिस्टेंस तक हम केसिंग का यूज़ नहीं करते हैं ताकि वर्क पीस को आगे पीछे किया जा सके और इस वर्क पीस को इस अब्रेसिव बेल्ट से टच करवाया जा सके। इतना डिस्टेंस यहाँ पे हम छोड़ देते हैं। यहाँ पे हमारे पास एक प्लेट लगा होता है, इसको हम लोग बोलते हैं बेल्ट सपोर्टिंग प्लेट। ये हमारा बेल्ट सपोर्टिंग प्लेट है। इसका यूज़ हम इसलिए करते हैं कि जब ये वर्क पीस इस अब्रेसिव बेल्ट को टच करेगा तो ये प्लेट
इस अब्रेसिव बेल्ट को ज़्यादा पीछे नहीं आने देगा, इसीलिए इसका हम यूज़ करते हैं। ये प्लेट अब्रेसिव बेल्ट को सपोर्ट करने का काम करता है ताकि वर्किंग के दौरान ये अब्रेसिव बेल्ट ज़्यादा बेंड ना हो। ओके, यहाँ पे लगा होता है मोटर, ये मोटर है और ये मोटर कनेक्ट होता है शाफ्ट से। ये हमारा शाफ्ट है और ये मोटर का शाफ्ट इस लोअर पुली के साथ कनेक्ट होता है बाय बेल्ट। ओके, तो अब हम देखते हैं कि ये वर्कपीस से मटेरियल को कैसे रिमूव करता है। ओके, तो जब हम पावर सप्लाई करेंगे तो ये शाफ्ट रोटेट होना स्टार्ट हो जाएगा और इस शाफ्ट से कनेक्ट है ये लोअर पुली, सो लोअर पुली भी घूमना स्टार्ट करेगा और जैसे ही लोअर पुली घूमना स्टार्ट कर देगा तो ये लोअर पुली कनेक्ट है अपर पुली से बाय अब्रेसिव बेल्ट। सो अब्रेसिव बेल्ट भी घूमना स्टार्ट कर देगा और ये दोनों पुली मूव करना स्टार्ट कर देगा, मतलब रोटेट होना स्टार्ट हो जाएगा बाय द हेल्प ऑफ अब्रेसिव बेल्ट। ये अब्रेसिव बेल्ट हाई स्पीड से घूमना स्टार्ट कर देगा। ओके, और यहाँ पे हमने एक गैप छोड़ रखा है, यहाँ से वर्कपीस को हम आगे पीछे कर सकते हैं। तो जैसे ही हम इस वर्कपीस को आगे की तरफ मूव करवाएंगे तो ये वर्कपीस इस अब्रेसिव बेल्ट को टच करेगा। ओके, और जैसे ये टच करेगा तो यहाँ से मटेरियल रिमूव होना स्टार्ट हो जाएगा और जितना हमें मटेरियल रिमूव करना हो वर्कपीस से उसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पे उसका यूज़ करेंगे। मान लीजिए कि इस वर्कपीस के ऊपर कोई बर्स है या फिर कोई नुकीले एज हैं, तो इस बर्स को या फिर नुकीले एज को रिमूव करने के लिए हम इसका यूज़ करते हैं। जैसे ये वर्कपीस इस अब्रेसिव बेल्ट को टच करेगा तो यहाँ से मटेरियल रिमूव होना स्टार्ट हो जाएगा। ओके, अब यहाँ पे हम देखते हैं इसका एप्लीकेशन। इसका मेनली यूज़ किया जाता है सरफेस फिनिशिंग के लिए, ड्यूबरिंग के लिए एंड स्टॉक रिमूवल एंड बर रिमूव फ्रॉम द वर्कपीस। कोई हमारे पास स्टॉक रिमूवल करने के लिए इसका हम यूज़ कर लेते हैं, कोई हमारे पास वर हो या फिर कोई नुकीले एज हो तो उसको रिमूव करने के लिए हम अब्रेसिव बेल्ट ग्राइंडिंग का यूज़ करते हैं। ये हमारे पास है अब्रेसिव बेल्ट ग्राइंडिंग मशीन, आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो ये था हमारा ओवरऑल अब्रेसिव बेल्ट ग्राइंडिंग मशीन। ओके, यदि आप लोग अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपना फीडबैक हमें देते रहिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो। थैंक यू सो मच।